मेरी रसोई में आपका फिर से स्वागत है। आज जो मैं आपको रेसिपी बता रही जा रही हूँ वो है बंगाल की मशहूर मिठाई जो है संदेश। संदेश खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है और बनाने में भी बहुत इजी होता है और ये आप किसी भी ओकेशन पे बना सकते हो। तो जैसे अभी राखी आ रही है तो आप कभी आप अपने भाई के लिए अपने हाथों से बनाकर उनको खिला सकते हो। तो उसके लिए हमें सबसे पहले क्या चाहिए, दूध मैंने 2 से हाफ लीटर लिया है। इसका मैंने अब छेना रेडी करना है और मैंने इसको उबालने के लिए एक बार दूध बॉयल हो चुका है। अब मैंने इसका छेना रेडी करना है। अब मैंने इसके अंदर हमारा दूध बॉयल हो चुका है, मैंने ये लेमन जूस निकाला हुआ है वो मैंने अब इसके धीरे धीरे इसके अंदर डालना है। हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है और अब मैंने इसको किसी बर्तन में निकाल लेना है। जो इसका एक्सेस वाटर है वो हमने इसको छेने को निकाल लिया था और जो इसका एक्सेस वाटर था वो भी मैंने निकाल लिया है। मैंने इसके अंदर 2 बोतल ठंडे पानी की ऐड की थी क्योंकि जो कि मैंने इसके अंदर लेमन का जूस डाला था उसका खट्टापन इसके अंदर ना रह जाए। और तो अब मैंने इसको ऐसे फोल्ड करके इसको मैंने इसका जो भी थोड़ा बहुत और एक्सेस वाटर है वो निकाल कर इसको मैंने 10 मिनट के लिए किसी भारी बर्तन के नीचे रख के इसको एक्सेस वाटर भी अच्छी तरह से निकल चुका है। अब इसको मैंने किसी बोल में निकाल इसको एक अच्छी तरह से इसको मसलना है जो कि हमारे को इसमें मसलने में 10 मिनट लग जाएंगे और इसका हमने एक अच्छी तरह से एक डो रेडी करना। अब हमने इसके अंदर 10 मिनट के लिए इसको मैंने मसल लिया था। अब मैंने इसके अंदर पाउडर शुगर ऐड करी है। पाउडर शुगर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा, 1/2 टेबलस्पून घी डाला है और उसके बाद ये मेरा डो बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इसको मैंने गैस के अंदर डालकर इसको अच्छी तरह से रोस्ट करना है। ये हमारा रोस्ट हो चुका है। इसके अंदर हम इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं पर वो मेरे को थोड़ा कम पसंद है इसलिए मैंने इसके अंदर ऐड नहीं किया है। आप चाहें तो इसके अंदर फ्लेवर के लिए इलायची पाउडर आप इसके अंदर ऐड कर सकते हो। और अब मैंने गैस को बंद कर देना है और ठंडा होने के लिए रेडी हो चुका है संदेश बनाने के लिए। अब हमने संदेश बनाना स्टार्ट करना है। अब इसमें से थोड़ा सा मैंने मिक्सचर लिया और इसको लड्डू का आकार देना स्टार्ट किया है। अब इसके अंदर थोड़ा सा मैंने इसको दबा दिया है। ये देखिए ये संदेश बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसी तरह से अब हमने सभी संदेश जो है संदेश बनकर बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। आप इसको एक बार घर पे जरूर ट्राई कीजिएगा। ये बहुत ही इजी रेसिपी है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलिएगा।